साथियों के आप भी परेशान हैं सर्दी खांसी जुकाम बुखार से। ये मौसम चेंज हो रहा है, इस टाइम हर घर में गले खराब बुखार ये सब चीजें चल रही हैं। तो सिंपल ट्रीटमेंट आप घर पे रह के कर सकते हैं। करना क्या है, इस तरीके से ये देखिए मैंने मार्क कर रखा है, ये हमारी नोज का पॉइंट है। यहाँ पे हमने क्या करना है, इस तरीके से टेप के साथ 3-4 मेथी दाने लगा दीजिए और इसके ऊपर ऐसे लगा दीजिए। ये हमारा नोज में अगर खराश हो रही है या नोज रनिंग नोज हो रही है उसके लिए फायदा करेगा। दोनों हाथों पे ये लगाना है और उसके बाद ये अंगूठे पे ऑरेंज कलर लगाने हैं, यहाँ पे ये यहाँ पे दोनों हाथों में ये लगाने हैं। इस तरीके से देखिए मैंने लगा रखा है। इस तरीके से आप लगाइए, आप देखेंगे कि रात रात में ही आपका जो सर्दी खांसी जुकाम गले में प्रॉब्लम थी वो सब ठीक हो जाएगी।